हेलो गेमर्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमको पीसी बिल्ड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए इस टाइम के दौरान, या फिर हमको कौन से पीसी पार्ट पहले परचेज करके रख लेने चाहिए हमारी पूरी पीसी बिल्ड कंप्लीट करने से पहले, और कौन से पार्ट परचेज नहीं करने चाहिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। मैं हूं टेक के डक। लेट्स गेट ऑन द वीडियो, सो लेट्स गो। तो बात करते हैं हमारे प्रोसेसर के वाली टर्म के बारे में कि वो किस तरीके से अफेक्ट कर सकते हैं हमारे करंटली पीसी बिल्ड को। तो राइजन के अभी प्रोसेसर लॉन्च हुए हैं E3 2019 में। तो AMD ने तगड़े प्रोसेसर लॉन्च करे हैं R9, R7, R5 और R3। तो हमारे दो R5 और R3 वाले जो प्रोसेसर हैं 3400 और 3200G, वो तो रिफ्रेश वर्जन है हमारे 2200 2400 के, जिसमें ज्यादा तो फर्क नहीं है, लेकिन उनकी ग्राफिक्स की जो वेगा 8 और वेगा 11 की उनकी परफॉर्मेंस है, यानी उनकी क्लॉक स्पीड है, उनको बूस्ट किया गया है और थोड़े बहुत इनकी कोर क्लॉक बूस्ट किया गया है। बाकी Zen प्लस आर्किटेक्चर बेस्ड है। और जो R5 हमारा और R7 है, यानी 3600 से जो चालू होता है हमारा R5, उसमें तगड़ी परफॉर्मेंस बूस्ट देखने को मिलने वाली है। उसमें 15% ज्यादा आईपीसी की गेन देखने को मिल रही है हमको। AMD ने ऐसा कहा है, लेकिन वो आइडियल कंडीशन में बोला होगा। लेकिन अगर हम नॉन आइडियल कंडीशन भी देखें तो हमको 10% का एटलीस्ट आईपीसी गेन तो मिलने ही वाला है, क्योंकि अगर वो लोग आइडियल कंडीशन में 15% तक बोल सकते हैं तो हम 10% तो एटलीस्ट मान के चल ही सकते हैं। बाकी इससे ज्यादा ही मिलने वाले, से कम नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये वाले जितने भी प्रोसेसर हैं इनको हम कम से कम टेम्परेचर में यूज करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम इसमें आफ्टर मार्केट कूलर लगाएंगे। बाकी राइजन भी अपनी तरफ से रायत एस्पायर वाले कूलर देने वाला है अपने 3600 वाले सीरीज के साथ, लेकिन और वो भी एक अच्छा ही चॉइस है, एक आफ्टर मार्केट कूलर की तरह ये वर्क करता है, उससे भी अच्छा वर्क करता है जो कि हमारे सस्ते वाले आफ्टर मार्केट कूलर आते हैं। यानी कि जो मेरे पास आफ्टर मार्केट कूलर है उससे तो थोड़ा अच्छा ही वर्क करता है वो। बाकी कैसे की बात करें तो इसमें हमको ज्यादा कैसे देखने को मिलने वाली है, जो कि लेवल 3 वाली है, वो हमको गेमिंग में कुछ ज्यादा हेल्प करती है, क्योंकि जितने पैकेट्स CPU की टेम्पररी मेमोरी में सेव होंगे उतने पैकेट्स वो वहां को ट्रांसफर कर सकता है हमारे ग्राफिक कार्ड की तरफ। तो में स्पीड में ज्यादा बढ़ावा तो होगी, क्योंकि यहाँ पर पैकेजेस की संख्या सबसे ज्यादा से ज्यादा होगी और रिसीवर की रिसीव करने की संख्या भी सबसे ज्यादा होने वाली है हमारे ग्राफिक कार्ड के लिए। तो सबसे बड़ी तगड़ी वाली बात यह है कि, और सबसे तगड़ी बात यह है कि हमको इसमें क्लॉक स्पीड ज्यादा देखने को मिलने वाली है। और ये वाले प्रोसेसर हमारे जुलाई में अवेलेबल होंगे, तो जून में पीसी बिल्ड करना इसलिए भी सही नहीं किया, हमको ये वाले प्रोसेसर देखने को मिलने वाले हैं। और ये ज़ोंबी लोड से अफेक्टेड भी नहीं है, जो कि इंटेल के लोडे लगा के बैठा हुआ है। और बात करते हैं हमारे अगले एक्सपेक्ट के बारे में, जो कि हमारा है मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड में हमको अभी जो लेटेस्ट चिपसेट देखने को मिलने वाला, अभी देखने को नहीं मिला है, बस इसके शोकेसिंग हुई है। बाकी देखने को मिलने वाला है X570 चिपसेट। अगर वो वाला चिपसेट परचेज ही करना है तो एटलीस्ट हमको 3950X या 3900X या फिर 3800X की तरफ तो देखना ही पड़ेगा, क्योंकि वो इतना महंगा मदरबोर्ड होने वाला है, एटलीस्ट 20,000 तक का। तो इतने महंगे मदरबोर्ड के लिए उसके लिए एक महंगा प्रोसेसर भी लगाना चाहिए, तो वो वाली बात अलग है। बाकी अगर हमको अभी करंटली परचेज करना था, हम एक B450 मदरबोर्ड परचेज कर सकते हैं, अगर ये डर है कि राइजन के प्रोसेसर आते ही मदरबोर्ड के प्राइसेस हाई हो जाएंगे स्लाइटली, क्योंकि लोगों की भीड़ बढ़ेगी कि मदरबोर्ड लेना है, प्रोसेसर लेना है साथ में, क्योंकि लोग साथ में ही खरीदते हैं इनको। तो आप पहले मदरबोर्ड लेके रख सकते हैं अपने साथ। लेकिन हमको X570 वाले चिपसेट है, उसमें PCIe 4.0 का सपोर्ट मिलता है, लेकिन इससे हमको घंटा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम कोई इतना भी बड़ा काम नहीं कर रहे जैसे कि गेम डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं, या फिर हम कोई रे ट्रेसिंग वाला गेम नहीं बना रहे हैं कि हमको PCI 4.0 की बैंडविड्थ की जरूरत पड़े। बाकी हम गेमिंग में तो हमको PCI 3.0 की बैंडविड्थ ही बहुत है। और बात करें रेम्स के बारे में, तो हमको 4000 मेगाहर्ट्ज की रैम भी देखने को मिलने वाली है थोड़े दिनों में, क्योंकि अभी इंडिया में बहुत ही ज्यादा हाई चल रहे हैं और अभी थोड़े बहुत ही जगह पे अवेलेबल है 4000 मेगाहर्ट्ज की रैम। और जितनी रैम की फ्रीक्वेंसी हाई होगी उतना हमारा 3200-3400G वाले इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स वाले जो प्रोसेसर हैं उनकी स्पीड भी इतनी ज्यादा हाई होने वाली है। तो रैम की स्पीड उनके लिए ज्यादा इफेक्ट करती है, जो कि हमारे इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ जो प्रोसेसर हमारे लॉन्च होने वाले हैं वो। बाकी 3600 और 3600X में अगर हम 3400 या फिर 3600 मेगाहर्ट्ज की भी रैम लगाते हैं तो इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। बाकी 3400 और 3200 में तगड़ा इफेक्ट पड़ेगा। और बात करें हमारे एक अलग कारण के बारे में कि हमको इसलिए भी परचेज नहीं करने चाहिए नए पीसी पार्ट्स अभी इस टाइम पे, कि नए GPU आने वाले हैं अभी एनवीडिया की तरफ से। अभी एनवीडिया ने RTX लॉन्च कर रहे थे, लेकिन रूमर ये आ रहे हैं कि सुपर RTX वाले ग्राफिक कार्ड लॉन्च करेंगे, जो कि 2068GB GDDR6 वाले मेमोरी के साथ होने वाले हैं, और ये 16 गीगाबिट पर सेकंड की हमको मेमोरी स्पीड देंगे। तो देखते हैं कि वो 21 तारीख तक आते ही नहीं आते। अगर 21 तारीख तक नहीं आते हैं, बाकी AMD ने अपने नावी आर्किटेक्चर वाले Radeon RX 5700 और RX 5700 XT लॉन्च कर दिए हैं, जो कि 8GB GDDR6 वाले मेमोरी टाइप के ग्राफिक कार्ड, लेकिन ये भी अगले महीने से ही देखने को हमको मिलने वाले हैं। तो ये AMD के नावी वाले जो ग्राफिक कार्ड है वो AMD फैन बॉय के लिए है, क्योंकि अगर वो लोग चाहते हैं कि हमारा AMD का ही प्रोसेसर और AMD का ही ग्राफिक कार्ड हो और हमारा प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड इधर तगड़े सेम टू सेम दिखे, तो उनके लिए बहुत तगड़ी चॉइस हो सकती है वाली चीज। बाकी इंटेल वाले तो अभी भी बैठे रहो, क्योंकि वो लोग लगता नहीं कि मेरे को 2020 से पहले एक बढ़िया प्रोसेसर लॉन्च करने वाले हैं, और ज़ॉम्बी लोड के चक्कर में वो लोग हाइपर थ्रेडिंग भी बंद कर सकते हैं, तो कांड बहुत करने वाले हैं वो। बाकी इंटेल वाले अभी भी एक पीसी बिल्ड कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए मना है कि भाई वो पीसी तो बिल्ड कर रहे हैं, लेकिन i5 9400F के साथ करें, लेकिन
लेकिन वो बिना डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड के बूट होने वाला नहीं है, तो उसको परचेज करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जो एनवीडिया वाला सुपर आरटीएक्स वाले कार्ड है वो तगड़े होने वाले हैं और उनकी प्राइस रेंज भी कुछ 32-33 हजार रुपए हो तो सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। बाकी आपकी इच्छा, मैंने तो अपने ओपिनियन रख दी कि आपको क्यों पीसी बिल्ड नहीं करने चाहिए। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल करें सब्सक्राइब। मिलते हैं आप सबके लिए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।